हेलो दोस्तों, हम चला रहे हैं थार और आगे काफ़ी ज़्यादा कीचड़ है और यहाँ से हमें ऑफ रोड करके जाना है। ओ भाई निकल निकल रही है या नहीं? निकल जा निकल जा निकल जा, यहाँ से निकल जा। निकल गए फुल स्पीड में निकल गए। ओ निकल गया guys, निकल गया। काफ़ी अच्छा। ओ ये ज़्यादा फास्ट लेंगे ना तो इसका टायर टूट सकता है, इसलिए हम इधर से सीधा धीरे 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 चलते हैं ऐसे। बहुत बड़ी दीवार है यार। ओ भाई साहब, ओ भाई साहब, पट्टी मत हो जा। ओ भाई साहब। ओ ओके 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 भाई, ओके ऑल ओके। निकलेंगे इधर, टायर एकदम साफ पहुंच चुके यार। यार ट्रिप मार रही है गाड़ी। चलो निकल साहब, ये क्या कौन सी जगह है खतरनाक। चलो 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 चलो, निकलो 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 निकलो। यहाँ पे फंसना नहीं है, फंसना नहीं है, हमें फंसना नहीं है। इधर निकल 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 निकल। ओके ओके गाइस, ओके गाइस। धीरे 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 धीरे। ओ अब एक गलती और टायर टूट टूट सकता था। चलो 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 चलो, धीरे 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 धीरे। ओ आगे का रास्ता यहाँ है शायद। ओ भाई साहब, ओ फंस गए, खत्म हो गया।